इस वीडियो में बात करेंगे सी फ्रेश एल सिरप के बारे में, जो कि बच्चों में इस्तेमाल की जाती है। इस सिरप के अंदर लीवोसेट्राजिन हाइड्रोक्लोराइड 2.5 मिलीग्राम के अंदर आता है। यह सिरप बच्चों में सर्दी जुकाम के लक्षण जैसे कि नाक बहना, बंद नाक, बार बार छींके आना, आंखों से पानी आना और एलर्जी के सिम्टम्स में डॉक्टर द्वारा लीवोसेट्राजिन सिरप बच्चों को प्रिस्क्राइब की जाती है। दोस्तों, ये सिरप आपको केमिस्ट शॉप पे 40 से 50 रुपए के अप्रोक्स आसानी से मिल जाती है। और ऐसे ही दवाएं संबंधी जानकारी पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। और यदि आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। थैंक यू।